हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा 28 जुलाई 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट 5 से 7 मई को हुआ था 2022। फर्दर रिक्रूटमेंट ऑफ 82 पोस्टें थी। जनरल रिजर्व की 36 थी, जनरल ईडब्ल्यूएस की 10 थी और जनरल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 2 थी। ओबीसी रिजर्व की 14 थी, ओबीसी बीपीएल की 1 थी, एससी अनरिजर्व्ड की 12 थी और एससी बीपीएल की 3, एससी वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 1, एसटी अनरिजर्व्ड की 3 और देख लीजिए जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी जिसका पोस्ट कोड है 903। तो फ्रेंड्स 903 का जो टाइपिंग मतलब टेस्ट हुआ था उसका रिजल्ट आ चुका है। तो यहाँ पे आप देखते हैं द रिक्वेस्ट टू फिल अप दिस पोस्ट वर receive from the various department, corporation, board etc. and above advertisement number आप देख सकते हैं। On the basis of the merit of written objective type screening test held on 19/12/2021, total 842 candidates were called in 1:10 ratio for the typing skill test which was conducted 5th to 7th May 2022। out of 842 candidates 798 candidates appear in the टाइपिंग स्किल टेस्ट एंड 44 कैंडिडेट रिमेन एबसेंट। आउट ऑफ 798 कैंडिडेट 695 कैंडिडेट क्वालिफाई द टाइपिंग स्किल टेस्ट इन इंग्लिश और हिंदी। तो देख लीजिए आप 695 कैंडिडेट के फर्दर आउट ऑफ 695 कैंडिडेट 272 कैंडिडेट इन द रेशो ऑफ 1314 बियरिंग द फॉलोइंग रोल नंबर इन देयर रिस्पेक्टिव कैटेगरी हैव बीन provisionally shortlisted for the further selection process evaluation process on the basis of merit of written objective screening test। तो जिनके मेरिट के हिसाब से इन्होंने इसका टेस्ट रिजल्ट दे दिया। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं, अपने नंबर चेक कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ तो आपको कोई भी मतलब टेलीग्राम और पीडीएफ डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख लीजिए, पहला पेज है, 2 पेज है इसमें मतलब। तो यहाँ पे देख लीजिए 9030000190 से लेकर और लास्ट में है इसका 9030234423 तक। तो अपने वीडियो पॉज करके देखिए फ्रेंड्स और देख लीजिए। और दूसरे पेज की तरफ से मूव ऑन करते हैं हम। यहाँ पे देख लीजिए 903, थोड़ा मैं और जूम करता हूँ ताकि आपको, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो अपने पिक्सल बढ़ा ले वीडियो के। तो यहाँ पे देखिए 90302355 से लेकर और 90304162 तक। तो टोटल 272 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। 15 मार्क्स वैल्यूएशन प्रोसेस विद रिस्पेक्ट टू द सक्सेसफुल कैंडिडेट विल बी कंडक्ट 12 to 14 सितंबर। जो आपका 15 मार्क्स का वैल्यूएशन होगा ना, ये होगा 12 से 14 सितंबर 2022 इन द प्रीमिस ऑफ HPSCC हमीरपुर 10 AM सुबह 10 बजे होएगा। तो अपने साथ जितने भी अपने एसेंशियल डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, उनकी फ़ोटो स्टेट कॉपी और उनको सेल्फ अटेस्टेड करके, और जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था मतलब हमीरपुर बोर्ड की वेबसाइट पे जाके लॉगिन करके और अपना एप्लीकेशन फॉर्म मतलब डाउनलोड करें, और आधार कार्ड और जितने भी एसेंशियल डॉक्यूमेंट है हिमाचली, तो सारे डॉक्यूमेंट लेके 12 to 14 सितंबर 2000। तो मतलब इसकी लिस्ट आएगी मतलब। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले भाई। किस बार को आपका मतलब ये होएगा, 12 से 14 सितंबर होगा, 12, 13, 14 3 दिन होएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखे। जैसे कोई मतलब नोटिफिकेशन आती है भाई इस कैंडिडेट का इस बार को होएगा तो वो बताया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था एक नोटिफिकेशन। 272 कैंडिडेट सेलेक्ट हो चुके हैं 1:3 के रेशियो के हिसाब से जो इन्होंने लिखा है, देख लीजिए 1:3 का रेशियो के हिसाब से इन्होंने सेलेक्ट किया है। तो फ्रेंड्स ये था एक नोटिफिकेशन। चैनल पर पहली बार आया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड ऑल्सो प्रेस द ऑल नोटिफिकेशन बटन फॉर फर्दर अपडेट। सो थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।